Okay, I'm not sure if I'm live or not, but I hope you all can see me. I hope you all can hear me. Kindly confirm if the audio is good enough. I'm not sure if I'm live yet, but just started with the session. If you can hear me, kindly let me know. Yeah. Okay, cool. So we will be discussing one of the most important topic today. This is on public demand. You know, I'm doing this workshop on YouTube. A lot of students have asked me, sir. We don't know, you know, as to how to, you know, kind of, you know, go ahead with the entire VRC ka paper and all that stuff. And again, what I intend to do is basically I want to just tell you guys that how it's easy to, you know, kind of, you know, score 90-95% as far as your VRC is concerned. I'm good, guys. Thank you so much for asking. I hope you all are good. Yeah. Hi Amandeep, hi Malika, hi Kushagra, hi Nikhil. Nikhil, hey buddy, how are you? How's Sam Lucknow, yeah? How's Sam Lucknow? Hope you're having fun there. Okay. Guys, I hope the handout is visible enough. Still I'm trying to zoom it up. Just kindly let me know, you know, if you can actually see it. So okay, so let's feeling nostalgic, Nikhil. I can understand. By the way, Nikhil is one of my student who got into IIM Lucknow this year. He was with us for CAT 2020 preparation. So what I intend to do today is basically, we will be solving CAT 2020 ka paper, but not completely. I will be sort of, you know, giving you guys a major part of strategy that, you know, as to how you can go ahead with your entire VRC ka paper. And trust me, it is not that tough. It's going to be easy. Now, what happened last year? If I were to do some sort of a root cause analysis, you know, what I believe what happened last year, the major fuck up that happened last year was the 40 minutes paper timing, because you had only 40 minutes to kind of, you know, clear your verbal ability and reading comprehension session. So ye 40 minutes ne bahut zyada problem kar diya, because when you talk about 40 minutes, it's actually not possible to kind of, you know, cover the entire paper. But you know, that's what we need to understand. When I talk about verbal ability and reading comprehension, bahut sare log kehte hai, rather bahut sare bacche kehte hai ki yaar reading comprehension to 70% aata hai bro, verbal ability to 30% aata hai bro, to main sabse zyada reading comprehension pe target karunga. But I can prove you that it's an absolutely wrong strategy. And if you're somebody who is actually trying to follow that, I would say don't do it, because it's not going to help you a lot. So we'll quickly go through and we'll understand that in the year CAT 2020, this is slot one, by the way, how it was easy to get 90% plus plus. So just to give you guys a realistic benchmark out here, what happened last year in CAT 2020, agar aap dekhoge, just to give you a benchmark, 10 question could have faced you 93%. Okay, 10 question could have faced you 93%. Rather, I would say 11 question, 12 pakad lo, chalo, on an upper side of 12 pakad lo. 12 question could have faced you round about 93%. And round about 13 question could have faced you 95%. I don't want to brag about it, boast about it. But yeah. We'll keep it at 90%. हम थोड़ा 90% पे ही बात करते हैं. 95% भी पॉसिबल है. आई वांटेड टू कीप द सब्जेक्ट लाइक एज 95%. बट यू नो देयर आर सम पीपल दे आर वेरी सिनिकल एंड दे नेगेटिव एंड दैट्स सो डम फॉर कि उनको पता ही नहीं चलता कि 95% लाना भी इजी है. सो वी कैन डेफिनेटली कीप इट 90%. थोड़ा जनरल लेवल पे, ज्यादा भी मोटिवेशन अच्छा नहीं होता कभी-कभी. सो अंडरस्टैंड दिस, यू नो, व्हेन आई स्टार्ट विद माय एंटायर पेपर एज फार एज द रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, या हाई ग्रेविटी, यू हैव टू हैव अ क्लियर आइडिया इन योर माइंड. यू हैव टू हैव अ क्लियर थॉट कि भाई मैं करूंगा क्या. सी, बहुत बार बच्चा लोग डी डे पे जाके डिसीजन लेता है, जो मेरे ख्याल से गलत है. सो यू नीड टू बी प्रिपेयर सो वेरी वेल सो दैट यू नो इन एन एडवांस दैट व्हाट यू हैव टू डू. तो अगर मैं डी डे के बारे में बात करूँ, यू शुड हैव बीन सो मच क्लियर कि नो वॉट आई एम गोना बी डूइंग वर्बल एबिलिटी फर्स्ट एंड आई विल बी देन डूइंग रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. ओके, नाउ अगर मैं थोड़ा सा मेरी स्ट्रैटेजी को उल्टा कर दूँ या फिर जो नॉर्मल ट्रेंड है मार्केट में, अगर मैं वो देखूं तो क्या हुआ गाइस. कैन यू जस्ट कंफर्म क्या आपको ये फॉन्ट दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा है. कैन यू सी इट और यू कांट सी इट मैन. जस्ट टेल मी, आई स्टिल ट्राई टू जूम इट अप. हां, स्टिल ट्राई टू जूम इट अप. मेरे ख्याल से अभी आपको ये दिखना चाहिए. सो आई सॉर्ट ऑफ स्टार्ट विद रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. ओके, और यहाँ पे मैंने पहला आरसी देखा इन द लेट 1960s व्हाइल स्टडिंग द नॉर्दर्न ई एलिफेंट सील पॉपुलेशन अलोंग द कोस्ट ऑफ मेक्सिको कैलिफोर्निया. Burnley Boff and his colleagues, ठीक है, whatever. All the northern elephant seals that exist today are descendants. Okay, I am just going through the passage.
I'm just going through the passage because whenever you begin, what you need to understand, selection of RC is going to be really important. Now, that is the reason I always say that there are two types of students when you talk about, there are two types of students when you talk about, the first student is going to be a प्रो लेवल, ठीक है। पहला बच्चा होता है वो प्रो लेवल होता है। अब ये प्रो लेवल वाले वो बच्चे होते हैं जो जिनकी रीडिंग बहुत अच्छी होती है, बचपन से लोग रीड वगैरह करते हैं, या फिर इनको नॉवेल पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, देयर आर एन एविड रीडर ऑफ न्यूज़पेपर एंड सो ऑन सो फोर्थ, राइट। ये वाली वो जनता होती है। दूसरी वाली जो जनता होती है वो होती है हसलर, जो मेरे जैसी होती है, जो एक्चुअली इतने रीडिंग में बाप लोग नहीं होते हैं, दैट इज नॉट दैट ग्रेट, बट दे हैव लर्न इट द हार्ड वे, राइट। सो दैट्स दैट्स व्हाट आई कैन से, द अदर जनता इज गोना बी हसलर काइंड ऑफ अ जनता। तो ये थोड़ा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। नाउ लेट्स जस्ट से अगर कोई बंदा प्रो है, हाँ लेट्स जस्ट से अगर कोई बंदा प्रो है तो यहाँ पे वो रीड करेगा, हाँ वो यहाँ पे रीड करेगा। अब हमें क्या कहा जाता है, इवन दिस इज दिस वाज समथिंग टोल्ड टू मी व्हेन आई वाज स्टडिंग, हमें क्या कहा जाता है, रीडिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, रीडिंग इज रियली रियली इंपॉर्टेंट एंड यू हैव टू रीड। नाउ कम ऑन मैन, आई मीन लाइक आई हैव गॉट 40 मिनट्स टू क्रैक दिस सेशन, ओके, एंड आई सी an RC out here which talks about the northern elephant seal, which has a good amount of lines in here. So that's 1, 2, 3, 4, 5. हाँ, तो यहाँ पे 5 पैराग्राफ्स दिए गए हैं मुझे, एंड आई एम वेरी श्योर ये जो RC होगा वो कम से कम 350 वर्ड से ज्यादा ही होगा, राइट। सो व्हेन आई लुक एट दिस काइंड ऑफ RCs, इवन इफ आई एम अ प्रो रीडर और इवन इफ आई एम अ वोरेसियस रीडर और एन एविड रीडर, व्हाट एवर यू वांट टू कॉल इट एज, यू कैन कॉल इट एज, Guys, understand this. It has made my life absolutely miserable because मुझे इतना पढ़ना पड़ेगा। Now, see, I'm not against reading. You want to read, you can give it a read. There is no doubt about it. You can read it nicely. But read करने के बाद देखो तुम्हारे पास क्या है। जब तुमने read करा तुम्हारे question देखो accept। अगर आप मुझे 2020 में follow करे हो या फिर अगर आपने मुझे उसके पहले भी अगर follow करा होगा, अगर आपने मेरे videos देखे होंगे, I was of the opinion that तुम्हें accept वाले questions को हाथ नहीं लगाना है। I was of the opinion, hi Sapan, I was of the opinion, I have told this multi-million times on YouTube that you are not supposed to take questions which are based on accept. इसको मैंने थोड़ा सा एक नाम वगैरह दिया था, which is called as nothing but death corner. Death corner का मतलब होता है ये तुमको पक्का लेके डूबने वाला है। Guys, can I ask you for some लाइक्स प्लीज, 300 बच्चा है खाली, 20 लाइक्स है, कैन हैव सम लाइक्स प्लीज, ओके। तो एक्सेप्ट यहाँ पे आया, इसका मतलब आपको ढूंढना पड़ेगा, मतलब आपको और ज्यादा रीड करना पड़ेगा। तो यार सिंपल सी बात है, इवन इफ यू आर एन वोरेसियस रीडर और इवन इफ यू आर एन एविड रीडर, यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट दिस इज समथिंग यू रियली कैन नॉट क्रैक इमिडिएटली, ओके। आगे चलेंगे, अगला वाला अगर आप क्वेश्चन देखते हो, यहाँ पे क्या चीजें आती है, विच ऑफ द फॉलोइंग कंडीशन इफ ट्रू, इवन दिस इज समथिंग आई हैव टोल्ड पीपल अर्लियर, लास्ट ईयर कैट 2020 के पहले ही मैंने आपको बोल दिया था कि आपको पेपर कैसे सॉल्व करना है, आई एम जस्ट डूइंग द रीआइटरेशन, नथिंग एल्स बाय द वे। सो या इफ यू हैव फॉलोड मी एंड इफ यू हैव हर्ड मी सेइंग दिस, जस्ट पुट द कमेंट यस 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 करके, इफ ट्रू आई हैव ऑलवेज सेड इसको कभी भी मत लेना। विच वन ऑफ द फॉलोइंग बेस्ट सम्स अप, इट्स अ समरी काइंड ऑफ अ क्वेश्चन, बेटा इधर भी तुमको रीड करना पड़ेगा। तो जो लोग कहते हैं कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पहले करना है, यू आर इन्वाइटिंग ट्रबल टू योर सेल्फ। आपको पेपर निकालना है, हमें पेपर निकालना है, हमें एक्चुअल में पेपर निकालना है, वी डोंट वॉन्ट टू बी समबडी यू नो जिसको पेपर नहीं आया, राइट, या फिर वी डोंट वॉन्ट टू बी समबडी जिसने जानबूझ के पेपर को बेकार बना दिया, राइट। सो दिस इज नॉट यू ऑल नीड टू अंडरस्टैंड। नाउ मूविंग अहेड, moving ahead, what do we have? If you look at from the passage, it can be inferred. Now you shouldn't have done this, right? You shouldn't have taken this kind of a reading comprehension. Now, if you understand, there are 4 questions. Which question is easily crackable? So it is not. Now you know what? I'll tell you something. I'll tell you something. This is what you need to understand, guys. See, there has always been a fight in the market that even last year, when I spoke to a lot of students, students said that, oh, you know what, the question. The reading comprehensions were inference based, fact based हमको कुछ ज़्यादा मिला नहीं। Now I really want to tell you guys, like अगर आपने CAT 2020 दिया होगा, so guys, this might be something that you might have kind of rectify your errors because you understood entire paper in an incorrect way. Because if you understand this, what the question says,
All the following can be inferred from the passage, except it means you cannot infer that thing from the passage. It is sort of a fact-based question. So look, maan liya ye bhi tumhara inference-based question hai. At least ye wala question to fact-based hai. Summary pucha hai, ye bhi fact-based hai. Can be inferred. Main manta hu ye 100% tumhara inference-based question hai. So guys, yahan pe tumko samajhna padega ki haan yaar, actual mein question paper inference nahi tha. Question fact-based wale the, but mujhe nahi aaya to mujhe wo inference laga. Because whatever you don't know is basically an inference thing for you. Now my move ahead. I have a second paragraph, which is vocabulary used in speech or writing organizes itself in seven parts of speech, right? This is something we have done in the school level. We know it. Nouns and verbs, we know it, right? Must you write complete sentence each time? Okay. The telling clause here is unless he's written. Okay. Take an anonym, put it with any verb, and you have a sentence. That's okay. Now understand this. This is something, a paragraph coming from a vocabulary perspective. You can call it as vocabulary, or you want to call it as grammar, you can call it as grammar. But this is an absolutely fact-based kind of a reading comprehension. Now, when I know something, okay, when I know something, my confidence is already boosted because, okay, come on, you know, we know verbal, we know vocabulary, we know grammar from a childhood. So, I mean, again, if you understand the limit of the author, यार अगर मैं वोकैबुलरी के बारे में बात करूं, इफ आई टॉक अबाउट ग्रामर एज एन ऑथर, कैन आई रियली मेक इट इन्फरेंस बेस्ड? आई कैन नॉट, बिकॉज द थिंग दैट आई एम टॉकिंग अबाउट इज इटसेल्फ अ फैक्ट बेस्ड. सो आई कैन नॉट मेक एनी काइंड ऑफ अ फिक्शन आउट ऑफ इट, यू नो, आई कैन नॉट मेक एनी काइंड ऑफ एन इन्फरेंस आउट ऑफ इट. सो दिस इज व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड. सो इफ यू वर समबडी हु वर एक्चुअली राइटिंग कैट 2020 और इफ यू रोट कैट 2020, यू कैन नाउ अंडरस्टैंड कि भाई मेरा मिस्टेक्स क्या हुआ, राइट? आई थिंक दैट्स द रीजन लॉट ऑफ टाइम पीपल actually follow wrong strategies, actually go with wrong perspective and kind of, you know, get, you know, unka phir wahan pe problem ho jata hai. You get my point? Because RC kitna hai? 70% hai. Le lo beta, tum RC le lo. 70% RC hai, bahut zyada hai. Le lo RC, it's gonna screw your life anyway. Haan, if you are a voracious reader, then I can understand. If you can make sense out of it, I can definitely understand that, right? Now let's understand the questions here. Which one of the following, if false, could be seen as a supporting argument? Guys, what is this? This is the main idea. Okay? Main idea, or you can say it's a supporting idea wala question. Ye bhi humne last year hamare workshop mein kara tha. Ye hum karne wale hain hamare aane wale sessions mein bhi. Supporting the argument. This is a fact-based question. Main yahan pe FB likhunga. Fact-based question. Chalo, aage chalte hain. Take anonym. Achha, ye double inverted comma mein hai. Ye humne padha tha opening closing wali strategy mein. Take anonym, put it with any verb and you have a sentence. It never fails. Rocks explode. Gen transmits, mountains grow, ठीक है. None of the following statement can be seen as similar, except, guys, ये भी fact based है. Guys, agree करते हो तो थोड़ी comment डाल दो कि हाँ sir, we agree. ये भी fact based है. I'm just trying to prove that how your strategy goes wrong if you listen to wrong stuff or if you believe in wrong stuff or if your perspective is wrong, right? So never follow the rat race. Be realistic. Understand that the change in the pattern, right? Except क्या बोला है? जो भी हमें यहाँ पे विच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंस कैन बी सीन सिमिलर, हाँ सिमिलर, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट का मतलब है नॉन सिमिलर, हाँ नॉन सिमिलर. नाउ लेट मी ट्राई टू अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन. कहाँ पढ़ा था हमने? ये पढ़ा था टेक एंड टेक एनोनिम, टेक एन, ओके, टेक एनोनिम पुट इट, ओके, इज दैट द सेम थिंग? ओके, या टेक एनोनिम पुट इट विद एनी वर्ब एंड यू हैव अ सेंटेंस. ओके, टॉक्स अबाउट अ ग्रामर बाय द वे. फाइन, लेट्स मूव अहेड. व्हाट डू वी हैव? A collection of people with same sports equipment is a sports team. Does not make any sense. It's not on the same level. Take any vegetable, put some spices, and you have a dish. I'm going to hold it. A group of nouns arranged in a row become a sentence. No, this is not real. In reality, it's not possible. Take an apple tree planted in the... Take an apple tree. Take an apple tree... No, this is again wrong. Your answer has to be B for Bombay. You can cross verify me a little bit later. But jahan tak mujhe lagta hai, just analogy yahan pe di gayi hai. B for Bombay should be the answer. Straightforward. एक क्वेश्चन का आंसर निकलेगा. गाइस, ये आंसर सही होना चाहिए. अगर मैं गलत होगा तो सॉरी फॉर दैट. बट दिस इज व्हाट आई कैन डू इमीडिएटली. आई जस्ट अप्लाइड वन ऑफ माय स्ट्रेटजी व्हिच आई हैव टोल्ड विद माय क्लासरूम सेशंस और ऑनलाइन व्हाटएवर. एंड यू नो दिस इज व्हाट आई कैन गेट ऑन दिस स्पॉट. सो व्हाई वुड आई टेक दिस क्वेश्चन? बिकॉज इट इज कमिंग डायरेक्टली फ्रॉम माय रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. आई डोंट हैव टू हंट फॉर इट. आई डोंट हैव टू गो थ्रू द एंटायर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, राइट? सो व्हेन रीडिंग बिकम्स टफ बिकॉज यू हैव only 40 minutes to attempt, this is the best thing that you can use, man. And that's what I always say, right? You know, when you talk about IIMs, the way they set CAT ka verbal ability and reading comprehension, they really genuinely don't want to see
how good you are with vocabulary and how good you are with grammar. Just want to see, can you apply brains, strategy, and answer those questions which is based on the data given in the reading comprehension, and do not get into negative marking and still score very well. So they're looking for smart managers and smart leaders, guys. तो हर एक चीज फटना इज नॉट वर्थ. अगर आप 40 मिनट का पेपर करोगे तो, और इस बार भी 40 मिनट का पेपर ही आने वाला है. आगे चलेंगे, विच कैन बी इन्फर्ड, देखना ही नहीं. अच्छा, इन्फर्ड एंड एक्सेप्ट डाला है, वेरी गुड. मतलब ये डबल बॉम्ब है, राइट? दिस इज अगेन अ डेथ कॉर्नर. आगे चलेंगे, तो 3 क्वेश्चन मुझे देखिए, दो फैक्ट बेस्ड है, एक इन्फरेंस बेस्ड है. मैं फिर भी इसको छोड़ दूंगा. मुझे तो फॉलोइंग बेस्ट कोड दी, मुझे तो फॉलोइंग कोड्स बेस्ट कैप्चर्स द मेन कंसर्न, मेन आइडिया. मैंने ये भी बोला था शॉर्ट शॉर्ट आएगा. जो पुराने बच्चे हैं ना, जिन्होंने मुझे पहले से फॉलो करा है, मैं ये इसलिए ले रहा हूँ बिकॉज आई वांट टू प्रूव इट दैट व्हाट आई टोल्ड यू लास्ट ईयर, हैड यू प्रिपेयर्ड वेरी वेल योर सेल्फ, यू वुड हैव हैड अ ग्रेट डे ऑल्सो डी डे फॉर योर वीआरसी. एंड ट्रस्ट मी, इट कैन बी डन बाय एनीबडी. एंड दोज हू एक्चुअली लिसन टू मी, दोज हू एक्चुअली डिड इट, स्कोर 99% प्लस. एंड इफ यू आर अपीयरिंग फॉर कैट 2021, इससे कुछ उल्टा पुल्टा नहीं आएगा, सेम लेवल पे आएगा. तो थोड़ा सोचो कि वीआरसी इज नॉट दैट मॉन्स्टर, वीआरसी इज नॉट दैट इम्पॉसिबल. इफ यू डू इट अच्छे से, यू विल बी एबल टू नॉक इट ऑफ, राइट? मेन आइडिया. अगेन, 4 क्वेश्चन में से तुम्हारे 3 क्वेश्चन तो फैक्ट बेस्ड ही है. यहाँ पे कुछ भी अभी तक इन्फरेंस बेस्ड अपडेट नहीं देखा है. द वर्ड अनार्की कम्स फ्रॉम ग्रीक अनार्किया, मीनिंग अ कॉन्ट्रडी. ग्रीक लेना ही नहीं है. द मोमेंट ग्रीक आया, ग्रीक जहां दिखा, बेटा निकल लो वहां से, वो तुम्हारा कप ऑफ टी नहीं है. मोस्टली मैं बच्चों को वही कहता हूँ, जहां जहां तुमको ग्रीक दिखा, तुम वहां से निकल लो, तुमको वहां पे रुकना नहीं है. सो यू कैन प्रॉबली प्रॉबली दिस समथिंग यू शुड लीव, यू नो, दिस समथिंग यू शुड लीव. मूविंग अहेड, मूविंग अहेड क्वेश्चन पर मैं देखूंगा भी नहीं, मैं देखूंगा भी नहीं, बिकॉज इसका लेवल ऑफ डिफिकल्टी इज गोना बी वे हायर. पहली बात तो यार, मेरा जो पैसेज है वो आया है तुम्हारा ग्रीक वाला पैसेज, उसमें से भी तुमने क्वेश्चन ऐसे डाले हैं कि जो समझ में नहीं आने वाले. लेट्स गो लिटिल डाउन. फ्यू, दिस इज अनदर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, दिस इज द लास्ट वन मेरे ख्याल से, दिस इज द फोर्थ वन बाय द वे. So, few realize that the government of China governing an empire of 60 million people during the Tang Dynasty. See, this is something you should have taken. This is something you should have taken because see, language is something that you can understand. You know, China है, हमें पता है क्या होगा. As coins had advantages and disadvantages, so too did textile. This is a comparison. ये भी मैंने मेरी strategy में cover करा था. अगर आपने जाना होगा, देखा होगा, तो आपको समझ में आएगा. But अगेन, ये भी एक हमारे reading rules का हमारा एक part है. ये मैंने मेरे free वाले reading session में भी ये cover करा है. थोड़ा देख लेना इसको, ये तुम्हें काम आएगा. अगर तुम्हें यहाँ पे थोड़ा देखता हूँ, शेड्यूल के बाद चलो थोड़ा अटेंशन देना. क्वाइंस फ्रॉम द अदर एड वर बेटर सुटेड फॉर अ स्मॉल ट्रांजैक्शन एंड पॉसिबली गिव्स द कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टिंग क्वाइंस फॉर अ मोर लोकल यूसेज. यू नो व्हाट सॉर्ट ऑफ रूल्स नीड टू बी अप्लाइड आउट हियर इन एक्चुअलिटी. तो इतना ज्ञान देने के बाद वो बोलता है इन एक्चुअलिटी. नाउ दिस इज समथिंग यू शुड रीड. सो देयर इज अ वे दैट यू कैन रीड द पैसेज, बट यू कुड हैव टेकन दिस, राइट? क्वेश्चन नंबर वन, अकॉर्डिंग टू द पैसेज, अकॉर्डिंग टू द पैसेज बोला मतलब फैक्ट बेस्ड. बाय हुक और बाय क्रूक. Understanding me. I hope bouncer नहीं जा रहा है. I don't see people commenting. If you can understand, just comment, right? So we are in the month of August. मैं आपको ये थोड़ा वर्कशॉप बता रहा हूँ, थोड़ा आपको झटका लगे. यानी फिर रियली सीरियस अबाउट वी आर सी, यू कैन ज्वाइन माई C2C का बैच फॉर वी आर सी. वी हैव अ डेडिकेटेड वी आर सी बैच, यू कैन ज्वाइन दैट एंड इट्स गोइंग टू बी रियली कूल बिकॉज वी विल बी डूइंग दीज रियल नीडिंग कॉम्प्रिहेंशन विद ग्रेट स्ट्रेटजी, शॉर्टकट्स एंड ट्रिक्स, राइट? चलो आगे चलते हैं. According to the passage, the modern currency system shares all the following features with that of the Tang. Okay, except fact-based question. मैं ये नहीं बोलूंगा लेना है कि नहीं लेना, वो आपका कॉल है. Depending on how good you are during the Tang period, which one of the following would not be economic? Again, fact-based question है. आगे चलेंगे. Single main idea, single main idea. In the context of the passage, which can be inferred? छोड़ दो, ठीक है? अब odd one out आ गया, ठीक है? अब देखो बेटा, तुमने reading comprehension कर लिया. अब थोड़ा analysis कर लेते हैं. कहीं जरा बता देना आरसी कैसे लगे, जरा बता देना आरसी कैसे लगे, जरा बता देना आरसी कैसे लगे. व्हाट इज द क्लास टाइमिंग? ऑलवेज 9:30. आई विल बी नाउ टेकिंग 2 to 3 सेशंस इन अ वीक, 2 to 3 सेशंस इन अ वीक. बाय मी क्लास टाइम इज गोना बी 9:30. अब देखो तुम्हारे कितने आरसी थे. 2 आरसी तुम्हारे यहाँ पे डुएबल थे, 2 आरसी तुम्हारे बाउंसर थे, राइट? तो तुम्हारा आरसी का सिलेक्शन वुड हैव मैटर्ड अ लॉट, राइट? अगेन, 2 डुएबल आरसी थे. इसमें से मेरे ख्याल से कुछ तुमको 8 या 9 क्वेश्चन आए. इसमें से तुम 5 से 6 क्वेश्चंस आराम से निकाल सकते थे विदाउट रीडिंग अ लॉट, विदाउट रीडिंग अ लॉट, राइट? अब मैं आगे चलूंगा. हम थोड़ा वर्बल एबिलिटी के लिए देखते हैं. वर्बल एबिलिटी इज अ गेम चेंजर. ऑड वन आउट, ऑड वन आउट. तुम्हारे पास टाइम होगा, तुम ये कर सकते हो, नॉट अ प्रॉब्लम. दिस इज योर पैरा समरी. हाँ,
दिस इज योर पैरा समरी। अगर आप देखोगे वॉइस रिकग्निशन, वॉइस रिकग्निशन और क्या कह दिया है, अगेन ये कुछ ज्यादा तोफ नहीं लगता। ओके लेट मी रीड दिस। फॉर इयर्स मूवीज एंड टेलीविजन, मूवीज एंड टेलीविजन यू शुड हैव टेकन दिस। सर ऐसा कैसे यू आर सेइंग दैट यू शुड हैव टेकन दिस? वी वुड हैव टेकन दिस बिकॉज मूवीज एंड टेलीविजन के बारे में हमें पता है क्या चीज है। मूवीज एंड टेलीविजन इज नॉट लाइक अ ग्रीक थिंग फॉर अस ना, कि जो हमें कभी जिंदगी में पता ही नहीं था। सो वी नो इट। अगेन यहाँ पे कुछ डेटा है, दिस कॉन्सिक्वेंस, यहाँ पे भी थोड़े से रूल्स हमारे अप्लाई हो रहे हैं। जिनको पता है मैं दिस के ऊपर जोर क्यों दे रहा हूँ, यू गैस कैन अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग, राइट? सो अगेन पैरा समरी थोड़ा रीड कर दे, थोड़े से रूल्स फॉलो कर दे तो मजा आ जाता, यू वुड हैव अंडरस्टूड। सो वर्बल एबिलिटी, क्वेश्चन नंबर वन वाज इजी, क्वेश्चन नंबर टू वाज इजी। अब ये क्या चीज है, ABCD? ठीक है, ये पैरा जंबल ही होगा फॉर श्योर, पैरा जंबल ही होगा। हाँ ये पैरा जंबल ही है, ठीक है, सेंटेंस इन द सीक्वेंस, ठीक है, ये पैरा जंबल है। आगे चलते हैं। टेंसेस एंड समटाइम्स कंफ्लिक्ट रिमेन एन इशू इन बिटवीन द 11 स्टेट्स। ओके चलो छोड़ो। चाइना राइज एज अ रीजनल मिलिट्री पावर एंड इट्स क्लेम्स इन द साउथ एशिया, दैट्स ओके। सिंस द 1990 द सिक्योरिटी एनवायरमेंट ऑफ साउथ ईस्ट एशिया, दैट्स ओके। दीज कंसर्न्स, दीज आया ना, तो ये ओपनिंग तुम्हारा हो ही नहीं सकता। हाँ ये तुम्हारा ओपनिंग हो नहीं सकता। कॉमन कीवर्ड दिखना चालू करो, साउथ ईस्ट एशिया, साउथ ईस्ट एशिया, साउथ ईस्ट एशिया, साउथ ईस्ट एशिया, ठीक है, यहाँ पे चाइना है, ठीक है, ये कॉमन चीजें देखना चालू करो, ठीक है। चलो अब इसको ना, मुझे लगा ये बहुत इजी है, आई एम गोना गिव इट अ शॉट, आई विल बी सॉल्विंग दिस ऑन द स्पॉट। सही नहीं आया तो तारीफ करना, गलत आया तो बेटा अगेन माय फॉल्ट। सिंस 1990 द सिक्योरिटी एनवायरमेंट ऑफ साउथ एशिया हैज बीन हैज सीन बोथ कंटिन्यूटी एंड प्रोफाउंड चेंजेस, कंटिन्यूटी एंड प्रोफाउंड चेंजेस, ठीक है। सी हैज टू बी द ओपनिंग, तो मैं यहाँ पे सी लिख देता हूँ। चाइनाज राइज एज ए रीजनल मिलिट्री पावर एंड इट्स क्लेम्स इन साउथ चाइना सी हैव बिकम एन इंक्रीजिबली प्रेसिंग सिक्योरिटी कंसर्न, कंसर्न है मतलब ये भी इशू है, इधर भी इशू के बारे में बात चल रही है। टेंशन एंड समटाइम्स कॉन्फ्लिक्ट रिमेन एन इशू इन एंड बिटवीन 11 स्टेट्स, 11 स्टेट्स ऑफ साउथ एशिया। सी के बाद ए आएगा बिकॉज देर इज अ रूल दैट्स कॉल्ड एज जनरल टू स्पेसिफिक। साउथ ईस्ट एशिया में इन लोगों ने चाइना पे ज्यादा फोकस करा है, तो इन लोगों ने चालू करा ब्रॉड लेवल पे, अभी ये लोग नैरो डाउन करेंगे। सो ए शुड बी द सेकेंड आंसर, देन कम्स बी, बी फॉर बॉम्बे, क्यू बिकॉज ये सब कंसर्न है, तुम्हारा बी भी कंसर्न है, तो यहाँ पे देखो एक डी करके आया है, डी इज कंसर्न। सो योर आंसर शुड बी सी ए बी डी, डी हैज टू बी द क्लोजिंग। मेरा सेशन और चलेगा 5-10 मिनट, अगर आप चेक करोगे कैट 2020, इसका आंसर सी ए बी डी है क्या, मुझे बता देना, कमेंट कर देना, पता चलेगा, या फिर आप बाद में जाके भी चेक कर सकते हो, राइट? कोहेरेंट पैराग्राफ, अगेन ये पैराजेबल है, रिलाइंग ऑन नैरेटिव स्ट्रक्चर ऑन इंडिजिनस सिग्निफिकेंस ऑन 19th सेंचुरी यूजिंग द सुपरनैचुरल पोटेंसी बिनाइन, ठीक है, ये थोड़ा टफ है, सिलेक्टेड, ठीक है, ये थोड़ा सा मॉडरेटर लेवल है बिकॉज इसका लैंग्वेज थोड़ा सा टफ है, थोड़ी मॉडरेट लेवल पे जाएगा। ये आ गया तुम्हारा बेस्ट एसेंस ऑफ द पैसेज, व्हिच इज अगेन अ पैरा समरी गाइस, शुड हैव बीन डन बाय यू गाइस, ये फिर भी डूएबल है, मुझे बता देना है मेरा आंसर सही है कि नहीं है, इज्जत का सवाल है, राइट? आगे चलेंगे। एटॉमिक पावर डिक्लाइन, द वर्ल्ड बिकेम टू सब मिक्सेड मल्टीपोलर एंड यूरोप स्टो, ठीक है, इवन दिस इज समथिंग दैट इज रीडेबल एंड यू कुड हैव डन इट, ओके। तो अगर मैं ओवरऑल तुम्हारा पेपर देखता हूँ कैट 2020 का, मैं नहीं कहूंगा कि ये टफ था। सो देखो ये जो भ्रम होता है ना हमारा, ये भ्रम हमें कहाँ लेके जाता है, ये एक्चुअली में भ्रम हमारा पूरा कैट का पेपर स्क्रू अप कर देता है। भ्रम आई मीन तुम्हारी स्ट्रैटेजी क्या थी, आरसी पे तुम भरोसा करो, हाउ द फक यू गोना डू आरसी मैन, 40 मिनट में तुम आरसी कहीं उखाड़ लोगे, दिस इज सो इनसिक, दिस इज सो इलॉजिकल, राइट? तो जो बच्चे वहां पे है जो कहते हैं कि भाई 65% से लेके 70% आरसी है, बहुत बड़ा चंक है, हम आरसी करेंगे, गाइस योर स्ट्रेटजी इज रॉन्ग इटसेल्फ, सो यू कैन नॉट रियली एक्सपेक्ट टू डू अमेजिंग जॉब ऑन अ डी डे। अगर आप प्रो रीडर हो, अगर आप गॉड लेवल हो तो कर सकते हो, बट अगर आंसर सही है ना, परफेक्ट, ऑसम गाइस, सही आंसर के लिए लाइक हो जाए। हाँ 1 मिनट में फोड़ा मैंने, ठीक है, 1 मिनट में फोड़ा मैंने, राइट राइट आंसर पीजे सीईबीडी, सही है ना आंसर मेरा, परफेक्ट परफेक्ट, ठीक है चलो आगे चलेंगे। अब इसमें भी कुछ लोग होंगे जो बोलेंगे अरे इनको तो आंसर पहले ही होता होगा, व्हाट द फक, ऐसा नहीं है भाई, आई हैव डन दिस ऑन द स्पॉट, राइट? सो डोंट, बिकॉज़ लास्ट टाइम मैंने ये करा था, मैंने ऑन द स्पॉट ट्राई नहीं मारा था, ये हमारा जूम सेशन हुआ था तो मैंने कहा आज कर लेते हैं। सो गाइस दीज आर द स्ट्रेटजीज दैट विल वर्क फॉर यू। सो अटेंशन दिस, द पहली चीज जो आपका भ्रम था कि मैं आरसी को अपना मेन चीज बनाऊंगा, गलत। नंबर टू, 40 मिनट्स मेरे पास है और मैं रीडिंग पे ज्यादा फोकस करूंगा, गलत। नंबर थ्री, पैरा चंबल और वर्बल एबिलिटी टफ था, गलत, डुएबल था, राइट? 90% तो डुएबल था। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट इफ योर स्ट्रैटेजीज आर इन प्लेस देन यू शुड बी सॉर्टेड। अगेन अगर आपको रीड करना है, देयर इज अ वे टू रीड, रीडिंग इज अ स्किल यार, रीडिंग इज अ स्किल।
So at Situci, what we are doing, guys, is that why am I saying this all the time again and again? Because I want the janta, students, people, crowd to understand that, you know, what we are doing exactly at Situci Mentors. So we are focusing more on reading, but how to read. We are not just telling our students ki bhai tum read karo, read karo. We are not saying that. We are not telling our students ki bhai tum fiction padle, non-fiction padle, Aeon padle, Guardian padle, Telegram padle. We are not doing that. We are not doing that. जो बच्चा पिछले 20 साल में नहीं पढ़ा वो अगले 4 महीने का घंटा पढ़ेगा. यू गाइस गेटिंग माय पॉइंट, राइट? सो दिस इज फॉर यू टू अंडरस्टैंड. कैन इज ऑल अबाउट स्टेइंग रियलिस्टिक, फॉलोइंग थिंग्स व्हिच आर डूएबल. सो आप मानो या ना मानो, यू लाइक मी यू हेट मी, व्हाट एवर इट इज, इफ यू वांट टू क्रैक कैट, फोकस मोर ऑन वर्बल एबिलिटी एंड देन रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. आई सेड 12 क्वेश्चंस कुड हैव गिवन यू 95% भाई. मेरे तुम्हारा कम से कम 8 क्वेश्चन आता वर्बल एबिलिटी से, तुम्हारा 5 क्वेश्चन आता दो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से. 5 क्वेश्चन तो बनना चाहिए. ये आरसी 8 5 13 लाइफ शॉर्टेड. यू कुड हैव गॉट 95% यू कुड हैव गॉट 95% अगेन. नाउ यू माइट से दैट कुछ बच्चे जो कहेंगे, अरे सर पर एक्यूरेसी से काय करायचं, सर एक्यूरेसी का क्या करने का, मेरा एक्यूरेसी गलत है. बट तुम्हारा एक्यूरेसी सही नहीं होता है बिकॉज तुम 26 में 20 मारोगे, तुम 26 में 23 करोगे, विच इज एब्सोल्यूटली रॉन्ग, विच इज एब्सोल्यूटली रॉन्ग. तुम्हारा टारगेट होना चाहिए कि भाई मैं 26 में 14 करूंगा, 15 करूंगा, एंड माय लाइफ शुड बी सॉर्टेड. सी अंडरस्टैंड दिस, दिस इज वेयर द इंडियन एजुकेशन सिस्टम कम्स इनटू पिक्चर एंड इट फक्स इट अप एवरीथिंग. बिकॉज हमें लगता है कि बस हमें मार्क करना है. एंड वर्बल सबसे ज्यादा डेंजर है, वर्बल डीआरआर से डेंजर है, कौन से भी डेंजर है, बिकॉज यू कैन नॉट क्रॉस वेरीफाई योर आंसर्स इन वर्बल. योर आंसर्स मोस्ट ऑफ द टाइम आर बेस्ड ऑन गट फीलिंग. योर आंसर्स मोस्ट ऑफ द टाइम आर बेस्ड ऑन गट फीलिंग. तो तुम जाते हो वर्बल, तुम गट फीलिंग में मारते हो, और जब रिजल्ट हाथ में आता है तो तुमको गट अटैक आता है. इट्स लाइक हार्ट अटैक का गट अटैक, समथिंग लाइक दैट. तो ये मैं पिछले 3 साल से बोल रहा हूं कि वेक अप. मे बी यू आर अ वर्नैक्युलर गाय, मे बी यू आर अ कॉन्वेंट गाय, बट अंडरस्टैंड दिस, आईएम्स आर नॉट टेस्टिंग योर रीडिंग स्पीड. कुछ लोग कहते हैं सर 1 मिनट में कितना वर्ड्स में पढ़ू, क्यों जरूरत है, यू आर नॉट अ टाइप राइटर मैन, कि 1 मिनट में तेरे को कितना वर्ड्स टाइप करना है. डोंट डू दैट मैन प्लीज. सो दिस इज समथिंग यू कैन डू. आई एम लॉन्चिंग माय न्यू बैच फॉर वीएआरसी, आई एम लॉन्चिंग माय न्यू बैच फॉर कैट. आई जस्ट गेव यू अ ट्रेलर, आई जस्ट शोड यू अ ट्रेलर. इफ यू वांट टू कम एंड यू नो काइंड ऑफ यू नो ज्वाइन सिडूसी मेंटर्स एंड इंक्रीज योर स्कोर, यू कैन डू दैट. बट अगर आप मान लो कि किसी दूसरे भी अगर क्लास के बच्चे हो, थोड़ा रियलिस्टिक रहो, अपने आंखों पे पट्टी मत बांधो. तुम्हारा 1 साल बहुत बड़ी बात है, तुम्हारा करियर का सवाल है. आज जो बच्चा आई एम रायपुर, आई एम रांची, केजे, एमडीआई गुड़गांव में बैठा है, बेटा उसकी समर इंटर्नशिप लगी है, वो 60 से 70 हजार की स्टाइपेंड लेके बैठा है. 2 महीने में अगले साल वो कम से कम 1.5 लाख का जुगाड़ करेगा. वो 1.5 लाख में आईफोन ले या कुल्लू मनाली जाए या किधर भी जाए, बट ही हैज मेड सम मनी इन हिज लाइफ एंड ही इज अहेड ऑफ यू. You get it from my point. So understand this. This 40 minutes can kill your VRC, which happened last year with most of the students. So guys, I'm being very realistic. I'm going to be very straightforward. I don't want to pamper you and give you guys some, you know, stupid strategies, right? So I hope you appreciate this thing. कि हाँ चलो सर ने थोड़ा सा रियलिटी चेक करवा दिया. देखो यहाँ पे भी कितना प्यारा क्वेश्चन है. What is this? ये देखो, ये पैरा चंपल. देखो ये कितनी पैरा. Man has used poison for assassination purpose ever since the dawn. ठीक है. These फाउंडेशन देखो, ये कनेक्टर है, ये कनेक्टर है, तो तुमको पता है कि भाई अगले 2 सेंटेंस में से तुम्हारा ओपनिंग निकलेगा. दिस इज डूएबल अगर आप करते होता है. यू नो व्हाट हैपेंस व्हेन यू गो विद अ स्ट्रेटजी, यू एक्चुअली लुक एट अ पेपर फ्रॉम अ स्ट्रेटजी परस्पेक्टिव, यू डू नॉट स्टार्ट रीडिंग एवरीथिंग. एंड हमारा प्रॉब्लम क्या है, हमारे इंडियन बच्चों का इंग्लिश हमारी मातृभाषा नहीं है, इंग्लिश हमारी फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, तो हम क्या करते हैं बेचारे गरीब बच्चे ऑन अ डी डे सहमे से, हाँ डरे डरे, एंग्जाइटी जो होती है उस सीधा यहां से चालू करते हैं. यस नो नो, जस्ट टेल मी यस नो, यस नो नो, बिकॉज यू आर स्पेसिफिक. नीचे आग लगी है, योर एस इज ऑन फायर, यू आर नाउ रेडी टू टेक ऑफ. यू गेटिंग माय पॉइंट? हाँ. यू आर बॉबलिंग ऑन द चेयर, यू डोंट नो व्हाट इज हैपनिंग अराउंड यू, यू आर लाइक शिट स्कैर्ड. सो यू नो व्हाट यू डू, यू आर लाइक ओके यू नो व्हाट फक इट, आई डोंट वांट टू चेक द पेपर, आई वांट मार्क्स. बिकॉज हमें बचपन से एक ही चीज सिखाया गया है कि हमें मार्क्स लेके आने हैं. प्लीज प्लीज प्लीज, आप इंजीनियर हो, आप बीकॉम हो, आर्किटेक्चर हो, ह्यूमैनिटीज हो, मार्क्स काम नहीं करते हैं कैट की एग्जाम में.
इतने इंजीनियर से बात करता हूँ, इतने उनको मैं बोल चुका हूँ, मुझे बच्चे कहते हैं कि सर हमारे दिमाग में गंद भरी हुई कि मार्क्स दे लेके आओ, मार्क्स लेके आओ, इंजीनियरिंग वाला पैटर्न है, बीकॉम वाला पैटर्न है, पर भाई मेरे वो नहीं चलता तुम्हारे कैट पेपर में, तो स्टे अवे फ्रॉम मार्क्स, हाँ स्टे अवे फ्रॉम मार्क्स, दीज आर द रियल स्टफ गाइस। सो यू वांट टू जॉइन अस, यू कैन, यू नो, यू कैन जॉइन सेड्यूसर मेंटर्स, दिस इज व्हाट वी एक्चुअली डू। द ओनली थिंग दैट आई एम सेइंग इज दैट हैव यू बीन लिटिल बिट मोर केयरफुल इन कैट 2020, इट वॉजेंट दैट टफ टू इवन गेट 90%। आपने आराम से फोड़ना था ये, आपने आराम से फोड़ना था ये, राइट? And this is the way I actually solve Parajambal. If you just solve the way I am solving, you should be fine. You should be fine. It is not a rocket science. Sharad ja, beta tu bol bata sakta hai public ko ki galti aap kari thi ki nahi kari thi, because you have given the paper last year. So guys, cool. That's it from my side as far as VRC is concerned. I hope you guys had fun. I hope you guys enjoyed the session. By the way, if you really want to get good at VRC, C2C is the best place to join. You know, बहुत मजा आएगा। आप लॉजिकली बात करते हैं, रियलिस्टिक पर्सपेक्टिव से आपको वर्बल पढ़ाया जाता है, ये पॉसिबल है, आप कर सकते हो, ओनली इफ यू फॉलो प्रॉपर स्ट्रैटेजी, ठीक है? सो आज के बाद वीएआरसी का डर अपने दिमाग से निकाल दो, रादर वीएआरसी इज गॉड डैम स्कोरिंग, यू नो व्हाट, क्वांट्स देखो, टीआईएलआर देखो, मोस्टली लोग यहाँ पे स्कोर कर लेते हैं, वीएआरसी इज द गेम चेंजर, ओके? VRC is the game changer. Guys, that's it from my side. If you understood my video, if you like the content, kindly hit like before you leave the session and subscribe to my channel for more quality videos on CAT exams. So guys, that's it from my side. Have a beautiful night, wonderful night. Mehnat karo, hustle karo. चार महीने बाकी है जिंदगी में, चार महीने में आपकी अगली 40-45 साल आपके सेट होने वाले हैं। आप स्टूडेंट लाइफ में हो और कुछ नहीं करना है आपने जिंदगी में, बस आपने मेहनत करनी है। यू आर स्टूडेंट, योर मेन ड्यूटी इज टू स्लॉग योर एस ऑन योर स्टडीज, फक द वर्ल्ड, डोंट वरी अबाउट व्हाट पीपल आर सीइंग अराउंड यू, जस्ट गेट योर कर्माज इन प्लेस एंड यू आर रेडी टू शूट, ओके? सो गाइस, दैट्स इट फ्रॉम माय साइड, होप यू अंडरस्टूड एंड लाइक द सेशन। यू वांट टू जॉइन सीटीसी मेंटर्स, यू कैन जॉइन, मेन यू बैक टू स्टडी फ्रॉम टुमारो, आई विल सी यू इन द क्लास, टेक केयर, बाय बाय, हैव अ ब्यूटीफुल नाइट, बाय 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 बाय।